आइए दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ मिक्सर मशीन। आप देख सकते हो इस मिक्सर मशीन बंद पड़ा हुआ हैगा और इसकी बॉडी हमने खोल दी पहले से और इसका स्पेयर पार्ट सब अलग अलग कर दिया हैगा। आप देख सकते हो इसी को हम एक साथ अलग अलग किस प्रकार इसको जोड़ते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले ये फील उसका होता हैगा, इस फील को हम इसके अंदर मोटर बॉडी के अंदर जॉइंट करेंगे। जो कार्बन प्लेट के ऊपर ये फील होता हैगा वो जॉइंट होता हैगा। इसका फील दोस्तों जला हुआ था, हमने इसको रिवाइंडिंग करा के नया कर दिया हैगा। अब एक एक स्पेयर पार्ट पूरी तरीके से इसका जो फिटिंग होता हैगा किस प्रकार। सबसे पहले दोस्तों इसका कार्बन की प्लेट होती है कि कार्बन प्लेट सही तरीके से फिटिंग करेंगे और बाद में कार्बन का जो वायर होता हैगा उस वायर को उस कार्बन प्लेट के अंदर फिटिंग करेंगे ताकि हम आगे भी स्पेयर पार्ट एक एक करके फिटिंग करना शुरू करते हैं। दोस्तों इस व्हील के रेड साइड में और दो वायर है और राइट साइड में चार वायर है। दोस्तों इसी प्रकार दो वायर होते हैं वो एक कार्बन में लगेगा और एक मेन वायर होता हैगा और उसके सामने की ओर दोस्तों चार वायर दिए हुए। तीन जो वायर होते हैं वो मिक्सर बटन में लगते हैं और एक वायर होता है वो जो कार्बन में लगेगा। इसी प्रकार दोस्तों मोटर का फिटिंग होता हैगा। ये आर्मेशन है, आर्मेशन के ऊपर ये जो छर्रा लगता है वहाँ पे हम उसको ऑयलिंग कर देंगे ताकि ये मोटर एकदम फ्री घूमे। दोस्तों आर्मेशन के ऊपर भी यहाँ पर एक वाइसर रखना हैगा, फिर ऊपर शाफ्टिंग के ऊपर आर्मेशन को ऑयल कर दे ताकि इस पे जंग ना पकड़े।
Hola.